वेट, क्या आपको पता है मैकबेरी कफ सिरप सिर्फ कफ के लिए नहीं बल्कि थ्रोट और कोल्ड के लिए भी काफ़ी पावरफुल है। चलिए मैं आज आपको 40 सेकंड में बताता हूँ कैसे। तो गाइस, मैकबेरी कफ सिरप एक हर्बल और मेडिसिनल सिरप है जो मोस्टली ड्राई और वेट कफ, सोर थ्रोट और माइल्ड कोल्ड के लिए यूज होती हैं। सिंपल, फास्ट और रिलायबल। इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि कफ को रिलीव करते हैं और थ्रोट इरिटेशन को कम करते हैं। ध्यान रहे, डोज हमेशा डॉक्टर या फार्मासिस्ट की गाइडेंस के अकॉर्डिंग लेना चाहिए, खुद से ज्यादा मत लेना। तो नेक्स्ट टाइम जब आपको कफ या सोर थ्रोट हो, मैकबेरी कफ सिरप एक रिलायबल ऑप्शन हो सकता है। और हाँ, सिरप लेने से पहले डॉक्टर या फार्मासिस्ट की एडवाइस लेना मत भूलना। ऐसे ही कोई और यूजफुल मेडिसिनल टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।